अच्छा ब्रदर, आज की इस वीडियो में हम 2 से 3 ऑफ़र के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले कुछ लोगों ने मैसेज किया था भाई ये वेब एनएफटी क्या कहाँ से लेना है? तो वो भी आप लोगों को थोड़ा-सा प्रोसेस बता देता हूँ यार। काफ़ी सारे एयर ड्रॉप आते हैं जो वेब एनएफटी होते हैं तो उसको जॉइन कर पाते हैं। तो काफ़ी सारे लोगों के पास वेब एनएफटी नहीं है, बीएबी तो जो बाइनेंस के एनएफटी है उसको भी क्लेम करने का तरीका बताऊँगा। और उसके बाद यहाँ पे डॉक्स एप्लीकेशन का भी थोड़ा-सा बताता हूँ। उसके बाद इसका इसका इन तीनों का जो है आप लोगों को जॉइन वगैरह किस तरह करना है सब कुछ बताऊँगा। उसके बाद यहाँ पे व्हाट्सएप को जॉइन करके रखना है। आप लोगों को यहाँ पे काफ़ी सारा अपडेट हो गया, न्यूज़ हो गया, वाइड लिस्ट हो गया, यहाँ पे आप लोगों को दिखने को मिलेगी। तो आप लोग ज्वाइन किया करें, कुछ ना कुछ आप लोगों को प्रॉफिट हो सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे वेब एनएफटी किस तरह क्लेम करना है वो आप लोगों को जो है बता देता हूँ। सबसे पहले हम जो है एनएफटी के बारे में बात करते हैं, उसके बाद जो है चलते हैं आज की हमारी जो है ऑफ़र की तरफ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर से करना है। तो चलते हैं आज की ऑफ़र। सबसे पहले यहाँ पे वेब एनएफटी क्लेम करने के लिए आप लोगों को बाइनेंस अकाउंट को ओपन करना है। आप लोगों की अकाउंट जो है वेरीफाइड होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को मोर नज़र आ रहे हैं, मोर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आप लोगों को यहाँ पे नीचे आना है, नीचे आना है। यहाँ पे आप लोगों को शो होगी BABT, इस तरह से शो होगी। आप लोगों को इस पे क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने इस तरह की इंटरफेस आएगी। आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले तो वेरीफाई आपकी जो है अकाउंट वेरीफाई होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह की इंटरफेस आएगी। आप लोग बाइनेंस वॉलेट से भी कर सकते हैं, ट्रस्ट वॉलेट से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ट्रस्ट वॉलेट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे कंटिन्यू करना है। उसके बाद यहाँ पे इस तरह की इंटरफेस आएगी बाइनेंस में। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को साइन इन मैनेज पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को साइन इन करना है। उसके बाद यहाँ पे फिर से यहाँ पे आना है। तो यहाँ पे आप लोगों को जो है सारे जो है टिक आएगी साइन इन। उसके बाद यहाँ पे गेट वेब टोकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके अकाउंट में इस तरह की BUSD जो है आप लोगों के पास एक होना चाहिए आपकी स्पॉट वॉलेट में जो आपकी बाइनेंस अकाउंट है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को कंटिन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने इस तरह के पेमेंट सक्सेसफुल होगा। उसके बाद आप लोगों को ऊपर जो है आप लोगों को जो है यहाँ पे डन नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद बस ये आप लोगों की जो है NFT क्लेम होगी। आप लोगों को व्यू हिस्ट्री पर क्लिक करके आप लोग चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप लोगों की ट्रस्ट वॉलेट में जाना है, जिस वॉलेट से आप लोगों ने जो है ज्वाइन किया है, मतलब कनेक्ट किया है। तो आप लोगों को यहाँ पे इस तरह से शो होगी। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे कुछ भी आप लोगों को जो एयर ड्रॉप आता है तो आप लोगों के पास वेब NFT होते हैं तो आप लोगों को अच्छा खासा जो है यहाँ पे प्रॉफिट होते हैं। तो इसको क्लेम करके रखना है। जब भी आप लोगों की कोई अकाउंट में कोई प्रॉब्लम हो या आपकी कोई ट्रस्ट वॉलेट जो है हैक हो जाए तो आप लोग इस NFT के ज़रिए से आप लोग उसको जो है रिकवर भी कर सकते हैं। बाकी बाइनेंस में कुछ अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग इस NFT की जो है ज़रिए से आप लोग उसको जो है रिकवर वगैरह कर सकते हैं। इसका काफ़ी सारे फ़ायदा है तो आप लोगों ने इसको क्लेम करके रखना है। तो चलते हैं आज की जो है सबसे पहली जो है हमारी लूट की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को एक लिंक दे दूंगा। लिंक को आप लोगों ने ओपन करना है। टेलीग्राम बोर्ड खुलेगी, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को लैंग्वेज किया। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई यूर अकाउंट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से कुछ इंटरफेस आएगी। आप लोगों को वेरीफाई माई अकाउंट पर क्लिक करना है। एक मिनट। उसके बाद यहाँ पे सक्सेस होगी। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को कट करना है। यहाँ पे गेट टू टास्क पर क्लिक करना है। तो आप लोगों के सामने इस तरह से कुछ यहाँ पे सब्सक्राइब करने को कहेगी, जो भी मतलब टेलीग्राम चैनल है। तो यहाँ पे 2-3 अकाउंट है, इसको आप लोगों ने ज्वाइन करना है। तो मैं जल्दी से कर लेता हूँ। तो मैंने सब कुछ ज्वाइन किया। यहाँ पे 4 चैनल था, इसको सब्सक्राइब किया, डन पे किया, सब्सक्राइब किया, डन पे किया। आप लोगों ने ज्वाइन करके डन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सबसे नीचे आप लोगों को इस तरह के इंटरफेस आएगी। आप लोग यहाँ पे बैलेंस पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। आप लोगों को यहाँ पे HOW टोकन मिलेगी, HOWL टोकन। तो यहाँ पे उसके बाद आप लोगों को एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। आप लोगों को उसको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो आप लोगों को जो है यहाँ पे इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। आप लोगों को लिंक दे दूंगा, आप लोगों को डाउनलोड करके इसको ओपन करना है। यहाँ पे मैंने ओपन किया। ओपन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे एंटर हैच एड्रेस इसको जो है किस तरह लेना है, या आप लोगों को यहाँ पे ऊपर गेट हैच पर क्लिक करना है टेलीग्राम। उसके बाद यहाँ पे हम ज्वाइन पर क्लिक करते हैं। और उसके बाद यहाँ पे फिर से इसी इंटरफेस पे आएगा। आप लोगों को जो है यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप लोगों को एक कोड दी जाएगी। यहाँ पे इस तरह से इसको यहाँ से कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पे फिर से यहाँ गया इंटर हैश पर, यहाँ पे इसको पेस्ट किया, यहाँ पे ज्वाइन पे क्लिक किया।
तो ज्वाइन पे क्लिक करने के बाद देखें ब्रदर, यहाँ पे हमारे सामने इस तरह से जो है इंटरफेस आएगी। अच्छा, यहाँ पे आप लोगों को डेली आप लोगों को एक स्पिन मिलेगी, यहाँ पे एक स्पिन मिलेगी, इसको स्पिन करना है। तो आप लोगों को यहाँ से कुछ न कुछ मतलब टोकन आप लोगों को मिल जाएगी, 10 20 30 इस तरह से कुछ भी टोकन मिल सकते हैं। तो आप लोगों ने डेली इसको स्पिन भी जो है करना है। यहाँ पे ओके किया, यहाँ पे डेली एक स्पिन मिलेगी, मतलब आप लोगों को एक रेफर पे भी आप लोगों को एक स्पिन मिलेगी। अच्छा, यहाँ पे अभी विड्रा वगैरह मतलब नहीं है, यहाँ पे ये मार्च में जो है लिस्टिंग है। तो यहाँ पे मैं ट्विटर पे चलता हूँ। तो हम यहाँ पे ट्विटर पे आ चुके हैं। यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे ट्वीट किया हुआ है। यहाँ पे इनकी कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है, आप लोग ट्विटर से इसके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को ले सकते हैं। इसको यहाँ से लेके यहाँ पे जो है ट्रस्ट वॉलेट में इस तरह से आप लोगों को BNB के ज़रिए से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। BNB चेन पे बने हुए हैं, तो आप लोग इसको यहाँ पे भी ऐड कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे यहाँ पे ट्वीट वगैरह किया है, गिव अवे हो रहे, और यहाँ पे लिस्टिंग जो है मार्च कह रहे। तो देखते उससे पहले भी हो सकते हैं, इनका कुछ यहाँ पे टर्म कंडीशन है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे रिवार्ड मतलब यहाँ पे रिवार्ड पूल चल रहे हैं। तो यहाँ पे इसको जो है आप लोग मतलब ज्वाइन वगैरह कर सकते हैं। बाकी जो है जो भी अपडेट आएगी आप लोगों को व्हाट्सएप पे आप लोगों को शेयर कर दूंगा। यहाँ पे काफ़ी सारे गिव अवे हो रहे हैं, तो आप लोगों को यूट्यूबर है तो उसकी तरह से आप लोग मतलब ज्वाइन वगैरह करना है। तो बाकी जो है आप लोगों ने ज्वाइन करना है, जैसे मैंने बताया है मतलब टेलीग्राम के आप लोगों को जो है बोर्ड लिंक मैं आप लोगों को दे दूंगा। आप लोगों ने यहाँ पे जो है इसको ज्वाइन वगैरह करके रखना है। बाकी ज्वाइन करके आप लोग इसको डिलीट भी करके रख सकते हैं एप्लीकेशन को। जब भी कोई अपडेट आएगी तो मैं आप लोगों को जो है शेयर कर दूंगा। आप लोग जो है जब भी मतलब अपडेट होगी तो आप लोग इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। बाकी पासवर्ड जो भी मतलब आप लोगों को यहाँ पे की वगैरह मिलेगी, इसको आप लोगों ने सेव करके रखना है। ये वाली जो कोड है आप लोगों ने सेव करके रखना है। यहाँ पे मैं आप लोगों को एक लिंक दे दूंगा, उसको आप लोगों को कॉपी करना है। उसके बाद यहाँ पे मेटा मास्क में आना है, या आप लोगों की यहाँ पे BNB चेन होना चाहिए। 3 लाइन पे क्लिक किया, यहाँ पे ब्राउज़र पे क्लिक किया, यहाँ पे उस लिंक को जो है पेस्ट किया। यहाँ पे हमने इसको यहाँ पे सर्च किया, देखते हैं हमारे सामने क्या इंटरफेस आते हैं। तो आप लोगों के सामने इस तरह से इंटरफेस आएगी। यहाँ पे इनकी वाइट पेपर जो भी है सब कुछ यहाँ पे इन्होंने डिटेल में मतलब बताया हुआ है, दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे इन्होंने सब कुछ डिटेल में बताया हुआ है, लॉन्चिंग क्या, डेट वगैरह सब कुछ। यहाँ पे मतलब एप्पल वगैरह के लिए यहाँ पे कमिंग सून है, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है एप्लीकेशन। उसके बाद यहाँ पे Q1 में जो है यहाँ पे इम्पोर्टेंट मतलब जो भी है मतलब इनकी अपडेट वगैरह दिया हुआ है। यहाँ पे लॉन्चिंग, मार्केट प्लेस, NFT, स्टेकिंग वगैरह, BAP मतलब जो भी है काफ़ी सारे इनकी अपडेट है। P2P ट्रेंडिंग बेटा। तो ये जो टोकन है CMC जो भी है इसका टोकन है CGK, इस तरह से यहाँ पे इनकी लॉन्चिंग है। बाकी Q2 में यहाँ पे टोकन की जो असली लिस्टिंग है एक्सचेंज वगैरह पे यहाँ पे Q2 में है। अभी Q1 जो है अभी स्टार्ट है। उसके बाद तीसरे महीने से जो है 6 महीने तक Q2 शुरू होगी। उसके बाद यहाँ पे देखे काफ़ी सारा अपडेट दिया हुआ है। यहाँ पे इन्होंने ये CEX टोकन लिस्टिंग जो भी है इसका जो टोकन है DEX जो भी है इसका लिस्टिंग डेट यहाँ पे पोस्ट लॉन्चिंग, मार्केट प्लेस, इस तरह काफ़ी सारे अपडेट है। यहाँ पे Q3 है, तो आप लोग खुद जो है यहाँ पे रीड कर सकते हैं। ये सब बताने तक वीडियो बहुत लंबा होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे ऊपर आप लोगों को कनेक्ट पे क्लिक करके आप लोगों को इसको मेटामास्क के साथ जो है यहाँ पे कनेक्ट करना है। कनेक्ट किया तो कनेक्ट करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इंटरफेस आएगी, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। तो हमारे सामने इस तरह के इंटरफेस आ गया। हमने यहाँ पे साइन इन पे क्लिक किया तो देखिए हमारी जो है वॉलेट यहाँ पे कनेक्ट हुआ है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है मैं आप लोगों को वो दिखाता हूँ। यहाँ पे नेट थोड़ा सा स्लो है, इस वजह से जो है थोड़ा सा लोडिंग ले रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे ऊपर आप लोगों को जो भी प्रोफाइल जैसा बना हुआ है यहाँ पे मैं ऑप्शन दिखाता हूँ, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे अकाउंट पे क्लिक करना है। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी आपके पास टोकन वगैरह होगी, यहाँ पे विड्रॉ वगैरह जो भी है आप लोगों की गैस फीस कटेगी। आप लोगों ने विड्रॉ वगैरह अभी नहीं करना है। जो भी टोकन होगी मैं आप लोगों को टोकन किस तरह अर्निंग करना है वो मैं सबसे पहले वो बताता हूँ। तो उसके बाद यहाँ पे आप लोग को मेन स्क्रीन पर आना है। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे करना है। यहाँ पे फ्री DOX नज़र आ रहा है, आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आएगी। यहाँ पे आप लोगों को क्लेम नज़र आ रहा है, तो यहाँ पे आप लोगों को क्लेम वगैरह तो यहाँ पे नहीं होगी। तो यहाँ पे आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस जो है आप लोग अपने वॉलेट में आप लोग ऐड कर सकते हैं। आप लोग इसको जो है यहाँ से कॉपी करके, बाकी अगर आप लोग क्लेम करना चाहें तो आप लोगों की यहाँ पे गैस फीस कटेगी। आप लोगों ने क्लेम वगैरह नहीं करना है तो उसके लिए आप लोगों को माइनिंग स्टार्ट करने के लिए आप लोगों को 3 लाइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे बैक चलते हैं हम, थोड़ा सा बैक किया। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे ऊपर जो भी अपना जो है प्रोफाइल है इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे अकाउंट पे क्लिक करना है, सॉरी यहाँ पे। तो आप लोगों को यहाँ से एड्रेस कॉपी करना है। सबसे पहले यहाँ पे ऊपर आप लोगों को 3 लाइन पे क्लिक करना है, इस वाली 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह की इंटरफेस आएगी। आप लोगों ने यहाँ से ऐड फंड यहाँ पे इसको जो है कॉपी करना है, यहाँ से इस एड्रेस को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोगों को जो वहाँ से एड्रेस कॉपी किया था यहाँ पे हमने इसको पेस्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे हमने लॉगिन करना है। तो देखिए हमारे सामने एप्लीकेशन इस तरह से आ जाएगी। आप लोगों को यहाँ पे स्टार्ट माइनिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पे जो है आप लोगों की माइनिंग वगैरह स्टार्ट होगी। 24 घंटे में आप लोगों को एक दफ़ा यहाँ पे मतलब माइनिंग स्टार्ट करना है। तो आप लोग जो है इसको मतलब बाकी एप्लीकेशन की तरह आप लोग इसको भी स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे वॉच टू अर्न पे क्लिक करके यहाँ पे आप लोगों को ऐड वगैरह आएगी, एड्स वॉच करना है। ऐड पास करके आप लोगों को कट करना है। आप लोगों को इसका भी मतलब कुछ ना कुछ मतलब थोड़ा बहुत टोकन मिलेगी, इतना ज़्यादा तो नहीं। माइनिंग बहुत स्लो है इसकी। और यहाँ पे आप लोग प्रोफाइल पे क्लिक करके अपना वॉलेट एड्रेस वगैरह यहाँ पे मतलब चेक कर सकते हैं। जो वहाँ से आप लोगों ने मतलब एड्रेस कॉपी किया था उसको किसी जगह पे एक दफ़ा सेव करके रखना है। बाकी आप लोगों को बार बार मेटामास्क को ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी एप्लीकेशन में अगर आप लोगों को जो है यहाँ पे कुछ ना कुछ अगर एड्रेस वगैरह मांगा तो आप लोगों ने उसी एड्रेस को दे के यहाँ पे इसको मतलब लॉगिन कर लेना है। बाकी कोई इतना मतलब मुश्किल नहीं है। तो बाकी जो है जो भी अपडेट रहेगी आप लोगों को मैं शेयर कर दूंगा। जो लिंक जो है मैंने आप लोगों को जो है दिया है उसको मेटामास्क में ही ओपन करना है। ट्रस्ट वॉलेट में काम सही से नहीं कर रहे, बाकी आप लोग कर भी सकते हैं, इतना कोई मुश्किल नहीं है। अगर आप लोगों के पास काम किया तो मेरे जो है मोबाइल में वर्क नहीं कर रहा था, तो आप लोग इसको जो है ट्राई। तो ब्रदर उसके बाद यहाँ पे इस एप्लीकेशन को भी आप लोगों ने डाउनलोड करना है। मैं आप लोगों को लिंक दे दूंगा। डाउनलोड करने के बाद इस तरह के इंटरफेस आएगी। आप लोगों को यहाँ पे नीचे जो है साइन अप नज़र आ रहा है। आप लोगों को यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोगों को ईमेल देना है, यूज़र नेम देना है। यूज़र नेम में आप लोगों को स्पेस नहीं देना होता है, काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता इसलिए बता रहा हूँ। उसके बाद पासवर्ड देना है। यहाँ पे रेफ़र कोड आप लोग अगर रेफ़र कोड देंगे तो आप लोगों को 100 टोकन एक्स्ट्रा मिलेगी, नहीं तो आप लोगों को 0 टोकन से आप लोगों की जो है माइनिंग वगैरह स्टार्ट होगी। तो आप लोगों ने रेफ़र कोड ज़रूर से दे देना है। देखिए जो है यहाँ पे आप लोगों को दोनों को टिक करना है। टिक करने के बाद आप लोगों को साइन अप पे क्लिक करना है। तो मैं जल्दी से कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों के सामने इस तरह के इंटरफेस आएगी, कह रहे कि आप लोगों की ईमेल पे एक वेरिफिकेशन लिंक सेंड किया है। तो यहाँ पे हमने जो है अपना ईमेल में गया, यहाँ पे हमने जो है वही ईमेल चूज़ किया। तो यहाँ पे इनकी तरफ से एक ईमेल आया है। आप लोगों को यहाँ पे इसको वेरीफाई करना है, किसी भी ब्राउज़र में आप लोगों को ओपन करना है। तो यहाँ पे जो है हमने इसको यहाँ पे वेरीफाई किया, तो सक्सेसफुल यहाँ पे हमारे वेरीफाई हो चुके हैं। हमने वापस उसी एप्लीकेशन में किया तो देखिए ब्रदर हमें जो है यहाँ पे 100 टोकन मिला है जो आप लोगों को साइन अप पे। तो मैंने रेफ़र के बगैर भी बनाया था, आप लोगों को एक भी टोकन नहीं मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को डेली चेकिंग करना होता है। काफ़ी सारे लोगों ने ज्वाइन किया होगा, यूट्यूब पे काफ़ी वायरल है। तो वेरीफाइड प्रोजेक्ट है। मैं आप लोगों को ट्विटर पे लेके चलता हूँ, आप लोगों को जो है सब कुछ दिखाता हूँ। डेली चेकिंग करना है, आप लोगों को डेली स्टेप्स वगैरह चलना है, उसका भी आप लोगों को टोकन मिलेगी। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जो है इसको थोड़ा सा लोडिंग हो रहा है तो हम ट्विटर पे चलते हैं। तो यहाँ पे हम ट्विटर पे आ चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों को ये जो है नज़र आ रहा है वेरीफाइड प्रोजेक्ट है। आप लोगों को जो है 100% जो है आप लोगों को यहाँ से जो है प्रॉफिट होगा। तो किस तरह होगा, आप लोगों ने इसको जो है माइनिंग वगैरह जो भी चेकिंग वगैरह है डेली करना है। यहाँ पे कमिंग सून मतलब जो भी लॉन्च वगैरह है तो कमिंग सून है। यहाँ पे आप लोगों को वॉलेट को ऐड करना है, तो मैं आप लोगों को वो भी दिखाता हूँ। यहाँ पे ट्विटर आप लोग जो है ख़ुद भी जो है रीड कर सकते हैं। साइन अप पे आप लोगों को 100 MO टोकन मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे एंड्रॉयड एप्पल जो है इसका लिंक भी आप लोगों को यहाँ पे भी मिलेगी ट्विटर पे।
बस आप लोगों को यहाँ पे डेली चेकिंग करना है और यहाँ पे ऊपर आप लोगों को टोकन शो होगी। डेली आप लोग जो भी स्टेप्स चलेंगे वो उसका भी आप लोगों को टोकन वगैरह मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे नीचे प्रोफाइल पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो है मेटा मार्क्स नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे ये जो आप लोगों की यूज़र नेम होगी वो आप लोगों की रेफ़र कोड होगी, किसी को अगर सेंड करना हुआ तो यहाँ पे मेटा मार्क्स पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो है अपना ट्रस्ट वॉलेट वगैरह से, यहाँ पे मैं ट्रस्ट वॉलेट से देता हूँ, BSC का एड्रेस यहाँ पे ऐड करना है। तो यहाँ पे हम जो है यहाँ पे BSC का जो है यहाँ पे BNB स्मार्ट चेन का एड्रेस यहाँ पे देना है। यहाँ पे हमने इसको दिया, यहाँ पे ऐड पे क्लिक किया तो देखते हैं क्या जो है प्रोसेस होते हैं। तो ब्रदर पता नहीं मेरा यहाँ पे लोडिंग हो रहा है, पता नहीं सर्वर प्रॉब्लम है। आप लोग जो है दिन में भी ट्राई कर सकते हैं, अभी रात के टाइम है तो आप लोग दिन में भी इसको थोड़ा जो है ट्राई कर सकते हैं। बाकी जो है चेकिंग वगैरह मैं भी कर रहा था दूसरे अकाउंट में, मैं काफ़ी देर से बनाया हुआ था, 4-5 दिन से मैं चेकिंग कर रहा था। अभी मैंने सोचा जो है आप लोगों को रेफ़र के साथ बना के चेक करूं। तो यहाँ पे आप लोग जो है वॉलेट एड्रेस को जो है ज़रूर से ऐड करना है, मेटामार्क्स या आप लोग ट्रस्ट वॉलेट से आप लोग BNB स्मार्ट चेन का आप लोगों ने एड्रेस देना है। बाकी जो भी अपडेट रहेगी आप लोगों को जो है व्हाट्सएप पे आप लोगों को शेयर कर दूंगा। तो बाकी जो है जो भी आप लोगों को अपडेट वगैरह होगी आप लोगों को जो है मैं शेयर कर दूंगा। बाकी मैंने आप लोगों को एक NFT का बताया था, इसको जो है आप लोगों ने क्लेम करना है। $20-30 की जो है सेल होगी, बिल्कुल ही फ्री है, ज़ीरो फी है, आप लोग इसको क्लेम करके रखना है। बाकी इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी जो भी आप लोगों को कुछ भी अगर समझ में नहीं आया तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी किसी को भी कोई चीज़ में प्रॉब्लम होते हैं तो मैं आप लोगों को जो है उस पर वीडियो बना के आप लोगों को बता दूंगा। तो तब तक के लिए मिलते हैं इंशाल्लाह।